म्यांमार और थाईलैंड में आया 7.7 तीव्रता का भूकंप को देखकर ऐसा लग रहा है कि अब धरती अंत ही होने वाला है। महज 3 सेकंड सारी बिल्डिंग धूल में मिल गई। ये देखिए, ये बिल्डिंग सिर्फ 3 सेकंड में धूल में बदल गई। लोग अपनी जान बचने के लिए जहां मन तहां दौड़स रहे हैं, ये बिल्डिंग को देखिए। लगभग 55 मंजिल का यह बिल्डिंग 5 सेकंड से ज्यादा भूकंप को झेल नहीं सका और मिट्टी में मिल गया। लोग होटल से बचने का रास्ता ढूंढ रहे हैं। अफरा तफरी मचा हुआ है। जरा इस बिल्डिंग को देखिए, मात्र कुछ ही सेकंड भूकंप के कारण गिर गया। हजारों लोगों की जान चला गया होगा। इसमें पता नहीं प्रकृति क्या चाहती है।